किसी ने सच ही कहा है कि इज्जत हम मिडिल क्लास के लोगों की औकात की बात है। हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते। लोग टैक्स भरते हैं, सेविंग करते हैं, क्रेडिट कार्ड का वो खर्च में डालते हैं, ब्याज पर पैसा उठाते हैं, फिर वही पैसा वापस करने के लिए ब्याज वाला पैसा उठाते हैं। देखा जाए तो हम लोगों की पूरी जिंदगी लोन पे ही निकल जाती है। सबसे अच्छा काम मिलने के लिए एजुकेशन लोन, फिर अगर काम मिल जाए तो काम पर जाने के लिए मोटरसाइकिल लोन, फिर अगर प्रमोशन हो जाए कार लोन, उसके बाद सबसे बकवास कुछ शादी नहीं चलती, लोन चलता रहता है। उसके बाद पावर वाली होम लोन से लेते लेते सड़क पर आ जाते हैं। फिर बच्चे, उसके बाद एजुकेशन लोन, ये लोन वो लोन लेते देते एक दिन आदमी को हार्ट अटैक, उसके बाद 600 साल